आज हमारे पास आई है स्प्लेंडर प्रो। इसमें यह प्रॉब्लम है कि सेल मारने पर आवाज़ आता है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये सुन सकते हो आप आवाज़, ये देखिए इस तरीके से आवाज़ आती है। तो चलिए अब ये कवर हम खोल के देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो ये सब बोल्ट मैंने खोल लिया है, ये कवर भी खोल लिया है। तो चलिए अभी ये मैग्नेट कवर खोलता हूँ। बाहर निकालने के बाद आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो अब इसमें से सॉकेट वायर वगैरह निकाल लिया है। यहाँ से न्यूट्रल लाइट का भी वायर निकाल लिया है हमने। अब इसे बाहर निकालते हैं। अब ये बोल्ट जो नट था ये भी मैंने खोल लिया है। ठीक है, अब इसमें मैं कूलर लगाऊंगा और इसके बाद इसके बाहर निकाल के दिखाएंगे। पहले इसे घुमा के देखते हैं इसमें आवाज़ आ रहा है कि नहीं। देख सकते हो इसकी वन वे आवाज़ कर रही है। चलिए तो ये कूलर को अभी मैं लगा देता हूँ। इसकी मदद से मैं मैग्नेट को बाहर निकालूंगा। अभी यहाँ पर एक पाना फंसा लेंगे इस तरीके से और इसे खोल लेंगे। खुल चुका है, ये देख सकते हो। ये इसका वन वे है। तो इसका वन वे मैं चेक करूँगा। और इसमें भी हल्की हल्की लाइंस आ चुकी है। तो पहले एक बार सेल मार के देख लेता हूँ। देखिए तो ये आवाज़ इसकी सेल मोटर में से आ रहा है और सेल भी इसका स्लिप मार रहा था। तो इसकी वन वे भी हम चेंज करेंगे। तो ये गाइड वगैरह मैं निकाल लेता हूँ एक बार। ये चेन गाइड कट चुकी है, देख सकते हो। ये बोल्ट भी ऑलरेडी लूज़ करके रखा था मैंने, तो इसे भी निकाल लेंगे। और यहाँ ऊपर जो लॉक आता है उसे भी निकाल दिया है। तो पूरा बाहर निकालेंगे। इसे साइड पे रखता हूँ। अब ये नए की प्राइस मैं आपको दिखा देता हूँ क्या है। देखिए ये गियर है। इसकी प्राइस मैं आपको दिखा देता हूँ, 490 रुपये का है, हीरो का जेन्युइन। और जो ये वन वे है ये 595 रुपये के आजू बाजू है। और ये चेन गाइड है, ये 80 रुपये के दो है। तो चलो अभी मैं इसे फिट कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो वन वे फिट करने के लिए मैं यहाँ ये बोल्ट खोल लूँगा, एलन की 3, और उसके बाद इसमें वन वे फिट करके लॉकिंग नंबर मार के लगा दूँगा। तो चलिए इसे मैं खोल लेता हूँ पहले, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए तो सेल मोटर का सॉकेट निकाल लिया है और सेल मोटर के 3 बोल्ट भी मैंने पीछे से खोल दिया। अब इसे मैं बाहर निकालूंगा। अब इसे खोल के देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये भी आवाज़ करती है। तो इसे खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ये 3 स्क्रू खोल लूँगा और उसके बाद ये गियर जो है इसका ये भी खोल के चेक करेंगे अंदर ग्रीस वगैरह सूख तो नहीं है। तो चलो इसके खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। देख सकते हो सेल मोटर के कार्बन भी ख़त्म हो चुके हैं, तो कार्बन भी नया डालेंगे। इसको साइड पर रख लेता हूँ और इसे बाहर निकाल के देखता हूँ।
देख सकते हो ये बाहर निकल गया है। तो सेल के कार्बन डाल देंगे और इसे भी खोल के देखेंगे इसके गियर में ग्रीस वगैरह लगा है कि नहीं लगा है। तो ये भी साउंड करते हैं गियर रिवर्स जाने में, तो इसे चेक करते। तो इसे भी खोल के मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए, तो अभी ये खोल लिया है। देख सकते हो ये भी ड्राई हो चुका है। तो इसे भी हम वॉश करेंगे, उसके बाद क्लीन करके ग्रीसिंग करके लगाएंगे। इसकी बेरिंग चेक कर लेता हूँ, इसकी बेरिंग सही है। ये बुश में ड्राई चल रहा होगा, उसकी वजह से भी ये नॉइज़ कर रहा होगा। तो इसे सब अच्छी तरह से ग्रीस करके वॉशिंग करने के बाद लगाएंगे। तो चलो इसे मैं पहले क्लीन कर, चलिए अभी इसको ग्रीसिंग कर लेते हैं। काम क्या होता है झड़पी, आज लोग वो देख रहा है काम अच्छा हो रहा है वो नहीं देख रहा है, काम झड़पी का हो रहा है वो देखने का चाहिए। उसमें भी ग्रीस मार देंगे अच्छी तरह के। थोड़ा ज़्यादा ग्रीस चला गया तो इसे निकाल देंगे। इसमें क्या है, ये बूस बैठेगा नहीं अगर ज़्यादा ग्रीस रहेगा तो इसमें एयर आ जाती है, तो इसकी वजह से ये बैठ नहीं पाता। अब इसे आगे बैठा देंगे। इससे पहले मैं यहाँ इसे बैठा देता हूँ। अब ये बैठ चुका है। सब जगह पे हल्का हल्का ग्रीस मार लूँगा इस तरीके से, और अब इसे लगाऊंगा। ये बैठ चुका है। अब इसे हम यहाँ एक बोल्ट डाल के टाइट कर लेंगे। तो इसे बोल्ट डाल के टाइट कर लेता हूँ। उसके बाद सेल कार्बन डालेंगे, तो इसे घुमा के चेक कर लेते हैं। ये अब फ्री चल रहा है। तब चलिए सेल के कार्बन लगा देते हैं। तो ये लिया है मैंने, ये कंपनी के कार्बन लिए है। इस कार्बन 2 कार्बन आए और 2 स्प्रिंग साथ में आई हुई है। तो चलिए पहले इसे निकाल लेते हैं। इसे इस तरीके से घुमाकर निकालना है हमें। तो निकल गया है नए कार्बन। तो हमें ऐसे ही लगाना है, यहाँ से घुमाकर यहाँ रोटेट करना है। लेकिन उससे पहले ये मैं पहले यहाँ बैठा देंगे इस तरीके से कि यहाँ पर और ये दूसरी पट्टी यहाँ पर, इसमें हल्का हल्का ग्रीस लगा देंगे ताकि ये बाहर ना निकल जाए। अब ये पट्टी लगाएंगे, यहाँ से इस तरीके से डालेंगे और इसे हल्का सा घुमा लेंगे और ये पट्टी को ये आगे से इस तरीके से ये कार्बन लग चुका है। अब ये 2 स्क्रू टाइट कर देंगे यहाँ पर। ये वाला स्क्रू यहाँ लगेगा, एक स्क्रू यहाँ लग गया। और ये जो दूसरा वाला स्क्रू है इसे यहाँ लगाएंगे। पहले इसको रखेंगे वाइसर को, और ये दूसरा वाला कार्बन है उसमें हम स्क्रू डालेंगे।
और उसे यहाँ लगा देंगे इस तरीके से। ये दोनों कार्बन हमारे लग चुके हैं। अब हम इसके हार्डवेयर को साफ़ करेंगे और इसकी बॉडी भी क्लीन करेंगे। तो इसे हवा प्रेशर से क्लीन कर लेते हैं और इसके हार्डवेयर पर माइनर से हल्का हल्का पेपर मार देता हूँ। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। अंदर जो ब्रास का बूस है उसमें हल्का सा ग्रीस लगाएंगे। ताकि ये बूस आवाज़ ना करे। ये देखिए थोड़ा ग्रीस लगा दिया है मैंने। अब इस पे हल्का सा पॉलिश पेपर मारूंगा और इसे साफ़ करूंगा। अब ये भी साफ़ करके क्लीन हो चुका है। इसमें 0 नंबर का सैंड पेपर मारना है। अब इसके स्प्रिंग वाइसर और सारी असेंबली लगाएंगे। तो पहले स्प्रिंग डाल देता हूँ और इसे भी थोड़ा ग्रीस मार देता हूँ। चलिए तो ये भी स्प्रिंग को यहाँ लगाते हैं। अब मेरे पास एक ऑपरेशन वाली जो कैंची है वो है, तो उससे मदद से मैं इसे पकड़ूंगा। मैं दिखाता हूँ आपको। ये कैंची है, इसकी मदद से मैं इसे पकड़ता हूँ। यहाँ पर ये लॉक हो चुका है कार्बन। अब दूसरा कार्बन डालेंगे। तो इससे पहले हम स्प्रिंग डाल देता हूँ। ये स्प्रिंग लगा दिया। उसके हार्डवेयर को इसमें लगाएंगे। देख सकते हो ये बैठ चुका है। अब इसकी मोटर की बॉडी लगाएंगे। तो चलिए मोटर की बॉडी लगाते हैं। चलिए अब इस पोजीशन देख लेते हैं। ये पोजीशन है इसकी। ये इसकी मोटर की बॉडी लग चुकी है। अब ये जो इसके स्क्रू थे इसे 3 स्क्रू कस देंगे और उसके बाद इसे फिट कर लेता हूँ। तो चलो ये कसने के बाद आपको दिखाता हूँ। चलो तो इसके सील पे डाउटफुल था, लीकेज थी नॉर्मल, तो इसे चेंज कर लेते हैं। ये बड़ी वाली सील डाउटफुल था इसके ऊपर, ये थोड़ा सा लीकेज कर रही है, तो इसे चेंज कर लेते हैं। तो ये सील को लगा दिया है मैंने। अब हम ये लॉक को लगाएंगे, ऊपर वाले लॉक को लगा दिया है। अब ये पट्टी ये बोल्ट को लगा देंगे। अब इसे कस दिया है, सेल मार के देखेंगे। देखिए अभी ये मोटर में कोई आवाज़ नहीं आ रहा है, यानी ये असेंबली ओके है। अब ये इसका 1 वे खोलेंगे। चलिए 1 वे एलेंकी की मदद से खोल लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाऊंगा। चलिए तो अभी ये नया 1 वे लगा दिया है हमने एलेंकी खोल के। अब इसे फिट करेंगे। अब इसे आगे पीछे घुमा के एक बार चेक कर लेते हैं, आवाज़ तो नहीं कर रही है। इसकी मोटर आवाज़ नहीं कर रही है, यानी ये सही है।
टाइट कर लेंगे। उसके बाद सेल मार के देखेंगे कि आवाज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। एक बार सेल मार के देख लेते हैं। ये अब सही है। चलिए अभी इसे फिट करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ हल्का सा ग्रीस मार लूँगा मैं, और ये कटअपर लीकेज है तो इसे चेंज कर लेंगे। चलिए अभी मैं इसे फिट कर लेता हूँ, उसके बाद देखते हैं हम कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। चलिए अभी ये रेडी हो चुका है, सब फिटिंग कर दिया बोल्ट मैंने। सेल मार के चेक कर ले। देख सकते हो सेल परफेक्टली लग रहा है। अब इसके सेल में कोई आवाज़ नहीं आ रहा है, तो ये रेडी हो चुका है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल बुलेट मॉडिफिकेशन बाय मिस्टर शैलेश। थैंक यू वेरी मच।